कभी कभी सर्दी, खांसी और जुकाम के कारण गला बैठ जाता है, गले में कफ अटकने लगता है और बोलने में परेशानी होती है। तो ऐसी स्थिति में क्या करें? आयुर्वेद के अनुसार पिप्पली पिप्पली मूलम मरीचम विश्व भेषजम, अर्थात छोटी पीपल, काली मिर्च और सौंठ, इन तीनों में से 5-5 ग्राम पाउडर मिलाकर एक पाउडर बनाकर अपने पास रख लें, जिसे आमतौर पर त्रिकुटा चूर्ण भी कहा जाता है। उसके बाद इस मिश्रण में से 1/4 चम्मच सुबह दोपहर शाम गर्म पानी के साथ लेने से गला आपका सही हो जाता है और जो बोलने में परेशानी आ रही है वो भी ठीक हो जाती है।